तो अगर आप भी हमारी तरह गरीब है और सपना कावासाकी ZX 10R खरीदने का रखते हैं तो आपको हाईवे के साइड वाली 20 लाख रुपए कट्टे वाली 2 कट्ठा जमीन बेचनी पड़ेगी। लेकिन 2 कट्ठा क्यों भाई? अरे एक खरीदने के लिए और एक मेंटेन करने के लिए, क्योंकि अगर आपके बाइक में गलती से थोड़ा सा भी कुछ इधर उधर हो जाएगा और आप इसको सर्विस सेंटर लेकर जाओगे तो दाम सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। भाई सारी चीजें रिसर्च करने के बाद इन लोगों का कहना है कि ये जो डिस्क या तो इधर का या तो उधर का कोई सा भी टेरा है, और ये एक डिस्क प्लेट जो है वो 50,100 रुपए का है। मतलब दोनों डिस्क प्लेट सिर्फ और सिर्फ 1 लाख रुपए का है। अब देखो भाइयों, डरा नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ। अब चीज बढ़िया है, बाइक महंगा है तो जाहिर सी बात है कि इसके पार्ट्स और सर्विस भी थोड़े महंगे होंगे। एकदम नहीं काम कर रहा है ब्रेक। देख रहे हो, देखो ये देखो, इतना लेने के बाद प्रॉब्लम क्या है अभी दिखाना पड़ेगा। अब फिलहाल